साउंड शायद से थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है। हाँ। जो केस का जो रिकॉर्डिंग है वो चला तो इश्यू कर रहा है। एक मिनट का देखते अच्छा छोड़ो, हैं। मैं उसे बोल देता हूँ फिर से। जी ठीक है। ठीक है बस। हाँ। जी। एक लेडी है जिसको फीवर हुआ। फीवर के बाद उसको फीवर ठीक हुआ और उसकी खांसी स्टार्ट हो गई। फीवर के समय भी उसकी खांसी थी, लेकिन जब फीवर खत्म हुआ तो उसकी खांसी बढ़ती चली गई। शुरू में गला में दर्द आया, फिर उसके बाद उसकी खांसी इतनी अधिक बढ़ गई कि उसको सोने में भी तकलीफ होने लगी। वो पैरोक्सिज्म जो है ना, बहुत सीवियर पैरोक्सिज्म था। हाँ, और कभी कभी बोलती थी कि सुरसुरी हो जाता है, इतना हो जाता है कि उसको खांसते खांसते वोमिटिंग हो जाता है। वो लेट नहीं पाती है बिस्तर में, पीठ के बल वहां पे उसकी सांस अटकने लगती है। मैंने जो ऑब्जर्व किया, उसकी खांसी दो के रूप में आ रही थी, जैसे ऐसे करके। आवाज ब्रेक हो रहा है, आपका आवाज ब्रेक हो रहा है। आवाज ब्रेक हो रहा है। जी। क्या करे उसके लिए? जैसे थोड़ा नेटवर्क इशू है मुझे लग रहा है। अभी ठीक है, बाकी लोग तो क्लियर है राइट? डॉक्टर अमित सर, हाँ हेलो। मेरी आवाज आवाज क्लियर जा रही है? आवाज सर का वो ब्रेक करके आ रहा है, क्लियर नहीं आ रहा है। अच्छा थोड़ा अब। माइक का और पास में रखे सर। अच्छा अब हाँ देखो तो। ठीक है। अब ठीक है। जी सर। ठीक। हाँ ओके। कुछ ठीक हुआ। ठीक है तो सर। नेटवर्क का भी लगता है इशू है क्या सर? नहीं, वाईफाई से कनेक्टेड है। नेटवर्क पे इशू नहीं होना चाहिए। हम्म। ठीक है, आप थोड़ा नजदीक कर हाँ लेते हैं। ठीक है। हाँ तो मैं फिर से इसे बोल दे रहा हूँ कि एक लेडी हम्म। को खांसी हुआ, खांसी के बाद सॉरी, एक लेडी को बुखार हुआ, बुखार के बाद उसके गले में दर्द के खांसी स्टार्ट हुआ। मैंने गले में बताया कि कुटकुटी होता है, उसके बाद खांसी होता है। और उस समय उसकी बुखार की दवा चल रही थी। बुखार उसका ठीक हो जाता है और खांसी जो है बहुत सीवियर फॉर्म ले लेता है। सीवियर फॉर्म उस वो आई थी, तो जो उसका मैंने ऑब्जर्व किया था, उसकी खांसी वो ऐसे खांस रही थी अ, कि ऐसे कर करके खांस रही थी। और मुंह पे वो मुंह को कभी ढक रही थी। बोली कि सर ये सुरसुरी इतनी अधिक होती है कि मुझे खांसते खांसते कभी कभी वोमिटिंग भी हो जाता है। वोमिटिंग के बाद थोड़ा बहुत आराम होता है, लेकिन बहुत वोमिटिंग होता है। जो कुछ खाया पिए रहता है निकल जाता है। कफ कुछ विशेष नहीं आता है, लेकिन उसका खाया पिया ही निकलता है थूक के तरह। उसको कफ होता है। और ये कभी भी बढ़ जाता है रात में, खासकर सोने के समय जाती है तो उस समय काफी बढ़ता है। कभी कभी रात में नींद भी टूट जाता है उसके कारण। पीठ के बल लेटती है तो उसको डिस्पोनिया हो जाता है। माने वो ठीक से सांस भी नहीं ले पाती है, इसलिए वो साइड में लेट पाती है। और खांसते खांसते उसके शरीर में पूरा हीट हो जाता है। इतना हीट हो जाता है कि पूरा शरीर पसीना से भीग जाता है। मैंने जो ऑब्जर्व किया था कि खास वो कभी भी एक सेकंड के लिए भी आराम से नहीं बैठी थी। उसका शरीर हिल-डुल कर रहा था। ठीक है। और कहे कि डॉक्टर साहब, आप बुखार ठीक हुआ, कैसा दवाई दिए? बुखार ठीक हो गया, ये खांसी हमको पकड़ लिया, खांसी क्यों नहीं ठीक हुआ? और मैंने देखा कि ऐसा बोल के वो थोड़ा सा हंस दी। शायद कुछ गलत बोल दी, इसका उसको छुपाने की कोशिश की। फिर मैंने पूछा किस ढंग से आपको आराम होता है? तो उसको आराम किसी भी ढंग से नहीं होता है, अपने आप खांसी रुकता है। तो रुक गया, नहीं तो खांसी उसकी हो ही रही थी। और जितना देर हमारे पास बैठी रही, वो मोस्ट ऑफ 80% वो उसकी खांसी होती रही। 5 मिनट 7 मिनट मैंने जो भी उसका
केस टेकिंग किया, उसमें वो खांसती ही रही। उसके बाद मैंने उसे दवा दिया, 10 मिनट तक बोला कि आप 2-2 मिनट पे आप डोज ले लें, और 5 डोज लेने के बाद आप हमको बताएं। 5 डोज लेने के बाद उसकी जो खांसी थी वो 80% चेक हो गई। ठीक है, तो यही केस है। अब कुछ बोलना चाहेंगे अमन, या कोई और व्यक्ति, कैसे इस केस को अप्रोच किया जाए? I would like to ask other doctors first, like what their advice, like what they think about this. Then उसके बाद सर मैं बोलूँ. Anyone, Dr. Amit, Dr. Ranju is there, Sushil, Dr. Sushil is there, Dr. Suvas, there, Dr. Puskar, Krishna. So what about the what are any opinion from you guys? Like what what do you think? You can open your camera, guys. That will be better so that we can see each other. If Dr. Amit. possible, it would be better that we interact each other face to face. हेलो डॉक्टर पुष्कर। Dr. हाँ, Puskar जय is श्री there. राम सर, गुड जय इवनिंग। श्री राम। केस आपने लगता है सुना नहीं है, थोड़ा लेट से आपने ज्वाइन किया। केस हालांकि मैंने डाल दिया था, पता नहीं देखा है कि हाँ नहीं सर, देखा। ऑडियो एक बार सुने थे हम। हाँ सुने वो थे। एक ये खांसी वाली ना, हाँ हाँ जो हाँ हाँ रेगुलर कफ हो रहा था, हाँ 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 हाँ। वोमिटिंग भी हो जा रहा था ना। हाँ, वोमिटिंग भी हो रहा था। वोमिटिंग हाँ हमेशा नहीं हुआ था, वो बोली कि वोमिटिंग भी मेरा हो जाता है। हाँ, खांसते खांसते। हाँ, खांसते खांसते वोमिटिंग हो जाता है। हाँ, ऐसे फिजिकल में तो हम लोग हिपर सेल्फ चलाते हैं, उसमें गुड। बेलाडोना में भी है। हम्म चेहरा अगर तमतमाया हुआ लाल होता है तो वहां पे हम्म बेलाडोना देते हैं। हम्म और अगर पेनफुल रहता है और बता रही है कि नहीं, पेन के चेस्ट में पेन है और हम्म खांसी आ रही है हम्म और वोमिटिंग हो जा रहा है, वहां हम्म पे हिपर सेल्फ। गुड। हम्म। बहुत अच्छा। अगर ड्राइनेस बहुत ज्यादा रहेगा, हम्म ड्राइनेस अगर बहुत ज्यादा रहेगा हम्म और जब वो खांस रही है तब दर्द हो रहा है, दर्द के साथ रेस्ट चाहती है, थ्रस्टी बहुत ज्यादा रहेगा, हम्म लार्ज अमाउंट में पानी पिएगी, तो वहां पे ब्रोनिया। हम्म लेकिन ब्रोनिया में जनरली ऐसा वोमिटिंग इस टाइप से नहीं होता है। ये तो वोमिटिंग भी बता रही है ना। बिल्कुल। हाँ, हम्म तो ठीक है। हिपर सेल्फ, बेलाडोना, यही सब वहाँ रहता है। गुड। स्पोंजिया में तो खांसी हो, ये कफ होता नहीं, निकलता ही नहीं। हम्म हम्म। हम्म बाकी ठीक है। देखते हैं सर आप क्या दिए। हाँ ठीक है। तो ये सही तरीका यही है, किसी भी केस को जब हम लोग इसको देखते हैं होम्योपैथिक वे से, तो हमारा परसेप्शन यही होना चाहिए कि जो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं वो बहुत सटीक तरीके से उसको एनालाइज करें। तो इस केस में भी मैं यही किया। इसमें क्या था, दो तीन चीज इम्पोर्टेंट थी। फर्स्ट था, जो मेरा ऑब्जर्वेशन था कि उसके बाउट जो थे ना, पैरोक्सिज्म थे, दैट वाज कमिंग इन द नंबर ऑफ 2। सो 2 के पैरोक्सिज्म में उसके खांसी हो रहे थे, तो दिस वाज माय फर्स्ट ऑब्जर्वेशन। तो ये जो ऑब्जर्वेशन है, इसमें आपके जो इम्पोर्टेंट मेडिसिन है उसमें आपके मर्कसोल, पल्सेटिला, सल्फर, बेलाडोना, ये सब काफी इम्पोर्टेंट मेडिसिन है। अब रही बात उसको हो क्या रहा है, उसको खांसते खांसते उल्टी हो जा रहा है। लेकिन वो उल्टी क्या बताई कि हमेशा नहीं होता है, पहला चीज, कभी कभी उल्टी होता है। तो अब देखिए उसमें आप देखिएगा ना कि खांसते खांसते, और इतना हार्ड हैकिंग कफ है अगर किसी को, और खांसते खांसते उसकी वोमिटिंग होती है ना। उसकी वोमिटिंग, जब तक वोमिटिंग नहीं होती है तब तक कफ सीज नहीं करेगा। अगर ऐसा प्रेजेंटेशन है कफ का, तब उस केस में कार्बोवेज के बारे में सोचेंगे। लेकिन इस केस में क्या था, इसमें वैसा पोजीशन हार्ड हैकिंग कफ नहीं था। हार्ड हैकिंग कफ अंटिल ही वोमिट्स, अगर ऐसा है तो कार्बोवेज, लेकिन इस केस में वैसा नहीं था। तो यहाँ हमारा कार्बोवेज हट जाता है। बचता क्या है, अब क्या बता रही है कि हमारे बॉडी में पूरा हीट हो जाता है, और हीट के साथ पर्सपायरेशन हो जाता है। तो पूरे बॉडी में हीट होना, हीटेड बॉडी हो जाना, जिसका वो डॉक्टर पुष्कर ने भी बहुत अच्छा ढंग से बताया कि पूरा फेस रेड हो जाता है। तो रेड क्या है, इन्फ्लामेटरी साइन है। जब आपका इन्फ्लामेशन होता है, ब्लड का सर्कुलेशन तेज हो जाता है,
तो आपका पूरे शरीर में आपको लाली दिखेगा, हीट जनरेट होगा। इस केस में भी यही था कि हीट जनरेशन हो रहा था और हीट जनरेशन के बाद परस्पायरेशन हो रहा था। तो ये दो चीज जो था ना इसमें काफी इंपॉर्टेंट था। जहां पैरोक्सिज्म ऑफ कफ है, हाँ, सिवियर पैरोक्सिज्म है, हीट जनरेशन है, और हीट जनरेशन के बाद आपका जो है परस्पायरेशन हो रहा है, तो ये बेलाडोना का पिक्चर था। अब इसका एक कंफर्मेशन वो जो बोली हमको, वो अगर जो लोग ऑब्जर्व कर पाते हैं और उसको देखते हैं, तो बेलाडोना क्या होता है ना कि बड़ा लाइट हार्टेड रहता है। वो बहुत चीजों को गंभीरता से नहीं लेता है। तो उसके मन में आया, वो हमको बोल दी कि डॉक्टर साहब बुखार ठीक हो गया, ये दवाई से अपने के हमरा खांसी इतना बढ़ गया। तो ये जो है ना उसका लाइटेडनेस शो कर रहा था, जिसको वो हाइड कर रही थी अपने छुप, जैसे कि कुछ गलत बोल दी तो उसको छुपाने के लिए वो हंस दी। तो वहां से उसका वो मेंटल जो पिक्चर है ना, जिसमें फ्रिवलस होता है, कुछ मन में आया तो बोल दिया कोई चीज को, तो उस चीज को वहां वो प्रेजेंटेशन कर रहा था। तो मेंटल फिजिकल दोनों चीज मैच कर रहा था, पैथोलॉजी मैच कर रही थी। इस आधार पे उसका बेलाडोना का दिया, और बेलाडोना देने के बाद विद इन 10 मिनट्स मैंने उसको 2 2 मिनट्स पे बोला कि 1 1 डोज लो। तो 5 डोजेस के बाद जो है ना बिल्कुल ही चेक हो गया। उसके बाद जब मैंने उससे बात किया तो उसके ऑलमोस्ट 2 मिनट का बैठाया मैंने, 2 मिनट में एक बार भी उसकी खांसी नहीं हुई। मैंने पूछा कितना को आराम हुआ, तो बोली 70 to 80% तो लगता है ठीक हो गया, खांसी हुआ नहीं उसके बाद। उसको मैंने दे दिया कि ठीक है, दिन भर में 3 बार खा लेना, अगले दिन अगर खांसी रहा तो खाना, नहीं रहा तो नहीं खाना। सो अब देखिए, हनीमैन भी इसको कहते हैं। जब आप इसमें पढ़िएगा 146, परहैप्स 146 एफोरिज्म में, 246, या 146 ऐसा ही है, याद नहीं आ रहा एग्जैक्ट। उसमें कहते हैं कि एक्यूट अगर केसेस है आपके, इफ यू आर सीइंग द एक्यूट केस, फर्स्ट जो चीज है उसमें क्या है ना कि एक्यूट केसेस में यू डोंट नीड टू हैव आस्क टू मेनी क्वेश्चंस, because everything is already evident, everything is already presenting. What you have to do is only to observe. So you have keep your senses open to observe what is happening there. जब उसको आप ऑब्जर्व कर लेते हैं और आप प्रिस्क्रिप्शन करेंगे, if the minimum is right, in acute cases the result will take place within minutes. ये हनीमैन का ऑब्जर्वेशन है इन एक्यूट केसेस। तो एक्यूट केसेस में अगर आपकी मेडिसिन सही है तो 10 से 15 मिनट में रिजल्ट आने ही आने हैं। यदि नहीं आ रहा है तो समझ लीजिए आपकी मेडिसिन सही नहीं है ना। तो ये चीज हम लोग को देखना है। तो इस केस में हमारा यही था, बेलाडोना का केस था। बेलाडो दूसरा जो हमने जो केस दिया था वो केस था एक लेडी का, जिसमें उस लेडी को बहुत सीवियर कफ होता है। उसकी कफ रात में बढ़ती है, सुबह में बढ़ती है, और वो क्या कहती है कि हमको गर्म पानी थोड़ा सा पीते हैं तो आराम होता है, ठीक है। रात में सोने के समय जाते हैं तो बहुत बढ़ा हुआ रहता है, बार बार खांसी खांसी होता है। और मेरा ऑब्जर्वेशन उसमें था कि उसका बार्किंग नेचर ऑफ कफ था। वो हमारे पास बहुत अधिक खांसी नहीं, बहुत शांति से बैठी हुई थी, बहुत ज्यादा बोली भी नहीं, बहुत हद तक रिजर्व टाइप की लेडी थी। तो कुछ बता भी नहीं पा रही थी। मैंने उसका निरीक्षण किया था, माउथ टंग देखा था, फिर टॉन्सिल देखा था, ऐसा कुछ हमको मिला नहीं। टॉन्सिल कुछ हमको बढ़ा हुआ लगा नहीं। बोली कि गला में काफी दर्द होता है, जब भी खांसते हैं तो गला में दर्द होता है। और उसका हस्बैंड बोला कि बार बार ही गला को खखार खखार के लगता है कि कुछ फेंकना चाहती है। मैंने भी ऑब्जर्व किया ऐसे कर 2 3 बार वो कर की थी, ठीक है। मैंने पूछा कुछ ठंड वंड से कुछ बढ़ने घटने का, तो ऐसा कुछ भी मिला नहीं। कफ में कुछ निकलता है तो कुछ भी नहीं निकलता। सो इट वाज dry cough, it was paroxysmal cough, and the barking cough, and it was aggravating at night and morning, and the lady had pain at the time of cough in throat, and he was constantly clearing her throat. That is all about this case. इसमें कुछ कहना चाहेंगे? हेलो। हाँ।
अच्छा, इसमें ड्राई कफ है ना एकदम। हम्म और ये मेरे ख्याल से तो ब्राउनिया होना चाहिए सर इसमें। अच्छा, मेरा ब्राउनिया। कैमरा उल्टा घुमा हुआ है, असल हाँ में हाँ ड्राई हाँ बोल रहे हैं सर। हाँ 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 हाँ। हाँ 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 हाँ, इसमें ब्राउनिया होना चाहिए मेरे ख्याल से। हाँ, बिल्कुल कारण है हाँ। कि म्यूकस मेम्ब्रेन ड्राई है ना, हम्म। लेकिन उसमें थ्रस्ट जरूर देखा जाता है ब्राउनिया में से। ऐसा कुछ हमको थ्रस्ट के बारे में कुछ नहीं बोली, मैंने पूछा तो उसका कुछ रिमार्क्स भी नहीं था, कोई चेंजेस नहीं था। जी। जो उस केस में जितना कुछ ऑब्जर्वेशन और नोटिसेबल पॉइंट था मैंने वही बताया है। हाँ, तो कफ के साथ जो पेन बता रही है, हाँ, मोशन से पेन जो बढ़ता है उसका ब्राउनिया वाला सेंटर होता है मोशन फेस से पे। नहीं बढ़ता है, अब खांसने से। हाँ, खांसने से उसके गले में हाँ। खांसने से मोशन होता है ना। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। खांसने से मोशन हुआ। मोशन से दर्द हुआ। हाँ। ठीक है। हाँ, मोशन से दर्द हुआ हम्म तो वहां पे ब्राउनिया सर देखते हैं। गुड, वेरी गुड। बाकी आप देखते हैं सर क्या दिए हाँ आप। हाँ हाँ, ठीक है। हाँ, ठीक है सर। चलिए, ओके। बहुत ये भी काफी अच्छा ऑब्जर्वेशन है। इफ यू हैव अ कफ एंड इफ द कफ इज एग्रेवेटेड बाय मोशन सो मच दैट पेशेंट ट्राइज टू होल्ड हिज चेस्ट, होल्ड हिज हेड, है ना, जब खांसने के समय ऐसा लगता है कि वो सांस भी नहीं ले कि उसका खांसी हो। ऐसे सिम्टम्स जब आपको देखने को मिले तो उसमें ब्राउनिया एक अच्छी मेडिसिन होती है, प्रोवाइडेड देयर इज ड्राइनेस ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन एंड द पेशेंट इज वेरी वेरी थर्स्टी। उसमें बर्स्टिंग पेन होता है ब्राउनिया में, जब कफ आप करते हैं ना तो काफी बर्स्ट करता है, हेड में बर्स्ट करता है, चेस्ट में बर्स्ट, बिकॉज एवरी म्यूकस मेम्ब्रेन ड्राई। और उस ड्राइनेस में आप कफ करेंगे तो जो भी उसका फैलाव होता है, चाहे चेस्ट का फैलाव हुआ, लंग्स का फैलाव हुआ, जो भी उसमें मूवमेंट आया लंग्स में, डायफ्राम में, एब्डोमेन में, इस सब से उसको काफी पेन होता है। सो दिस इज द peculiarity ऑफ ब्राउनिया, बट इन दिस केस व्हाट वाज द peculiarity was that the cough was very very dry, it was barking cough, and it was pain not in the chest, neither in the head nor anywhere, but it was only in the throat. And moreover, that was the what was the peculiarity of the throat pain, that she was constantly trying to clear the throat. So it was, अब आप बोरी खोलिए, अगर बोरी खाए आपके पास, अमन, रखे हैं पास में, नहीं रखे हैं, रखा कीजिए, बोरिक अलेन ये सब पास में रखा कीजिए। बोरिक खोलिएगा तो उसके स्पंजिया में जाइएगा और उसके कफ देखिएगा ना, तो स्पंजिया इज वेरी ड्राई कफ एंड द पेशेंट इज कॉन्स्टेंटली ट्राइंग टू क्लियर हर थ्रोट। एंड मोर ओवर, in the case of spongia, even if from the roughness, from the cough, there is dryness, burning, है ना, but still the patient wants something warm, like arsenic, something warm in the throat which ameliorates, and he constantly try to clear his throat. This is the peculiarity of spongia. Clearing of throat from lump sensation has so many medicine that has this symptom. जैसे लाइकेसिस में है, आपको सेवेडिला में है ना, देर आर सो मेनी मेडिसिन, कलिकार्ब, कलीबाइक्रोम, एवरीवेयर। इन इन सब मेडिसिन में आप देखेंगे कि उसको लंप का सेंसेशन होता है, कॉस्टिकम, ये सब। लेकिन इन लोग का जो सेंसेशन होता है ना, बट ऑल ऑफ देम हैज ए डिस्पोजिशन टू हॉक, हॉक करके कुछ उसको फंसा हुआ है जो बाहर निकालना चाहेगा। लैकेसिस चाहेगा कि गल्प कर लेना, नीचे की ओर ले जाना, लेकिन वो होता नहीं है, वो फिर से बाउंस बैक कर जाता है ना। तो ये सब सबकी हल्की हल्की पिकुलरिटी होती है, बट हियर देयर वाज नो हॉकिंग डिस्पोजिशन, इट वाज कॉन्स्टेंटली clearing the cup. The tendency was to clear the throat. That was the peculiarity. So here the case was of spongia. So in this case, a spongia was given, and with a spongia the case was cleared. इन स्पंजिया आपको यह देखना है ना कि एक्सट्रीम ड्राइनेस ऑफ मेम्ब्रेन, एक्सट्रीम ड्राइनेस, इतना अधिक ड्राइनेस होता है कि वो जब खांसता है पेशेंट, तो उसकी खांसी जो होती है वो जैसे आरी, सूखी लकड़ी पे आरी चलती है, वो जो साउंड होता है ना, उस टाइप का उसका साउंड होता है। और लैरिंग्स इसके अफेक्टेड होते हैं स्पंजिया में, लैरिंग्स का अफेक्शन हो जाता है। लैरिंग्स के अफेक्शन के कारण आपको हॉर्सनेस उसमें देखने को मिलेगा। अन्य मेडिसिन में हो सकता है जहाँ लैरिंग्स अफेक्टेड नहीं हो, थ्रोट में ही सिर्फ अफेक्शन हो एंड लैरिंग्स रिमेन अनअफेक्टेड, इन दैट केस हॉर्सनेस आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन इसमें हॉर्सनेस भी देखने को मिलेगा, बट द हॉर्सनेस वुड नॉट
द टाइप ऑफ कॉस्टिकम जो पैरालिटिक हॉर्सनेस है वैसा नहीं मिलेगा, थोड़ा कम मिलेगा, उसकी स्पीड भी कम रहेगी, लेकिन पेन उसको बहुत होगा, रफनेस बहुत रहेगा, ड्राइनेस बहुत रहेगा। ये सब आपको स्पंजिया में देखने को मिलेगा। इसीलिए नैश ने एक ट्रायो दिया था एकोनाइट हीपर एंड स्पंजिया। उनका मानना था कि जैसे आप अफेक्शन आया, कोल्ड का अफेक्शन आया, एंड सब में बार्किंग कफ है, ऑल द थ्रीज आर वेरी इंपॉर्टेंट ड्रग मेडिसिन फॉर बार्किंग कफ। तो जैसे ही अटैक आया, इफ यू गिव एकोनाइट, attack will be checked, and if there is inflammatory condition which has gone beyond the control of aconite, even after aconite you have after giving of aconite, uh, the the patient is not cleared completely of the pathology, and it has progressed to the stage that there is a tendency to separation, at that stage आपको क्या करेगा, वो काम करेगा हिपरसल। अगर वो कंडीशन भी फेल कर गया हिपरसल, तब आपका क्या आएगा, कौन सा स्टेज आएगा, दैट वुड बी द स्टेज ऑफ कंप्लीट ड्राइनेस। इतना अधिक ड्राई हो जाएगा म्यूकस मेम्ब्रेन टू होल रेस्पिरेटरी ट्रैक कि आपको खांसने में एकदम परेशानी हो जाएगी। एट दैट स्टेज कम्स फॉर द रेस्क्यू ऑफ द पेशेंट। so that was the observation of Dr. Nash who gave this trio. so आज हमारा जो था ओवरऑल ये दो केस का हमारा ऑब्जर्वेशन यही था। कफ का बहुत एक लंबा सीरीज है, हम लोग धीरे धीरे देखेंगे, बट वन थिंग दैट आई वुड लाइक टू सजेस्ट ऑल ऑफ यू, दैट कफ में साउंड ऑफ कफ, द कंसिस्टेंसी ऑफ कफ, the intensity of sound, all these things are very very important, and the pathological progress of the cough, where of what nature is the cough, as if the cough is coming from the upper respiratory tract or the lower respiratory tract, the cough is from the throat, the cough is from the nasal affection. So if you find the stage of pathology, at what stage the respiratory tract is affected, you will be able to shortlist your medicine. And if you see the nature of cough, the nature of the sound, the paroxysm of the cough, you will go further, you will be able to further narrow down your medicine, and this way you can find your semilumen very easily. So this is all for today. कितना मिनट बच गया है अमन हम लोग के पास अब? तुम माइक ऑन करो तब पता चलेगा। So almost done है, might be 5-10 more minutes I think. कितना मिनट? 5 to 10 minutes, 5 हाँ minutes, तो almost 5 minutes. हाँ तो और लोग कुछ ऐड करना चाहेंगे तो करें।